सपनों की शुरुआत रॉयल एनफील्ड के साथ, क्योंकि ये बाइक नहीं, ये है आपकी पहचान। रॉयल एनफील्ड बाइक्स अब केवल 29,900 के डाउन पेमेंट पर, तो देर किस बात की? केसी मोटोरैड वैन। All parts and services also available here. Royal Enfield. It's not just a bike. It's about the feel of it. जय हिंद, दिनेश कुमार, आप देख रहे हैं सिंगरौली लाइव। विषय बहुत गंभीर है, बहुत महत्वपूर्ण है। सिंगरौली पर चलना अब दुश्वार हो चुका है। इसका एक सीधा उदाहरण हम आपको दिखला सकते हैं। सिंगरौली के मोरवा के लोको कॉलोनी के समक्ष हम जिस सड़क पर खड़े हैं, यहाँ पर आए दिन कोई ना कोई घटना होती रहती है, लेकिन आज हालात इतने बद से बदतर हो चुके हैं कि एक बड़ी सी ट्रेलर सड़क छोड़ करके सीधा कॉलोनी में एंटर करती है। लगभग कई लोगों की जान जाने की आफत आने वाली थी। हम सीधा जानते हैं उनसे जिनका घर था, जिनके घर के सामने ये हादसा हुआ है। जी, क्या कहना चाहेंगी आप? जी, कहना यही चाहे हैं कि प्रशासन की सुरक्षा चाहिए, हाईवे बंद होना चाहिए, दारू भट्टी है उसको हटाया जाए, इसमें 4 लेन, इसमें हाईवे नहीं चलना चाहिए। अब तो रोड में हो तो घर में रोन दिया जा रहा है। पहले रोड में होती थी, अब घर में हो रही है। अब बिल्कुल सुरक्षित हम लोग नहीं, हम लोग को सुरक्षित, इसके लिए हमको लोग की सुरक्षा चाहिए। प्रशासन से यही मांगे, अब हम लोग कुछ नहीं कर सकते। हम लोग यहाँ से नहीं हटेंगे जब तक कलेक्टर हम लोग देखिए बच्चा सब स्कूल जाता है, वो भी है। तो आम जनमानस का ये कहना है कि जब तक कलेक्टर महोदय यहाँ नहीं आएंगे तब तक वो यहाँ से अपना धरना प्रदर्शन नहीं हटाएंगे। मैं आपको दिखलाना चाहूँगा कि अभी कुछ ही दिन पहले, 1-2 दिन पहले यहाँ पर एक बड़ी ट्रेलर लगभग 24 घंटे के अंदर यहाँ पर एक बड़ी एलपी पलट चुकी थी। सड़कों की चौड़ाइयों की यदि बात की जाए तो सड़कों की चौड़ाइयाँ इतनी कम है कि इन सड़कों पर इतनी बड़ी गाड़ियों का चलना भी सही नहीं है। उसके बावजूद भी इस प्रकार की लापरवाही क्यों बरती जा रही है? कौन सी ऐसी व्यवस्था है? हर बार ये सवाल उठता है, हर बार ऐसी घटनाएं होती हैं और हर बार आम जनमानस इसमें पिसता जाता है, लेकिन अभी तक कोई ऐसा निराकरण होता हुआ नहीं दिखाई दे रहा। आम जनमानस से कहा है कि जब तक यहाँ पर कलेक्टर महोदय नहीं आएंगे तब तक वो यहाँ से हिलेंगे नहीं। आइए 1-2 लोगों से हम और बात करने का प्रयास करते हैं। कल मेरा हस्बैंड के भी जा रहे थे, मार्केट जा रहे थे तो हमारा है पूरा भाया मिले लग, पूरा गाड़ी घुस गए हैं। क्या किया जाएगा आदमी को? है इस तरह से रोज आए 24 घंटे के अंदर 3 घटना घट गई। देखिए ना, 3 घटना दूसरे में पलट चुका है ये पूरा, ये 2 टेलर। इनके घर में देखिए रो रही है बेचारी, इनके घर में 4 फैमिली लेके सो रही थी, खाना खा के ही बगल में थोड़ा सा 10 कदम बाकी है, मगर पूरा घर बर्बाद। 1.5 किलोमीटर की दूरी थी, 1.5 किलोमीटर। मेरा मांग भैया यही है कि माने यहाँ से हाईवे बंद हो जाए, दारू भट्टी हट जाए, इतना मांग है, सुरक्षित हो जाए। मान लीजिए कुछ सुरक्षित हो गए, इनके पति ड्यूटी गए थे, बताइए भैया हाईवे से हम लोग परेशान। ये रोड में ही 4 लाइन में चलने लायक है, हमको ये जवाब चाहिए प्रशासन की। 4 लाइन है, हाईवे है, रोड नहीं, सिंगल लाइन है। इसमें हाईवे के बंद किया जाए, नहीं तो फिर हम लोग कुछ और भी बहुत ये हो गया है, बहुत बर्दाश्त कर रहे हैं। तो यहाँ पर सभी विधायक सब पहुँचे हैं, पर पहुँचे, फैसला करें हम लोग के। मामला काफ़ी गंभीर होता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ पर जितनी भी महिलाएं हैं, सबका ये कहना है कि जब तक संसद, जो भी सांसद महोदय हैं या विधायक महोदय हैं या फिर कलेक्टर महोदय, वो यहाँ जब तक नहीं आते तब तक यहाँ से ये हिलने वाली नहीं है। पुलिस प्रशासन कब यहाँ पर आई है? पुलिस में अभी आई है, रात में नहीं आई थी। खाली पेट्रोल वाले आए तो खाली देख करके चुपचाप चले गए। 100 नंबर डायल किया, देख के चले गए। 100 नंबर डायल किया और कुछ नहीं हुआ। अभी पहुंची है, अभी पहुंच रही है पुलिस। जब हम लोग सुबह से तो काफ़ी समय के बाद अभी पुलिस प्रशासन का भी ये कह रहे हैं कि वो लोग आए। मैं अब सीधा आपको वहाँ ले चलता हूँ जहाँ पर ये घटना घटी हुई है। तो वो नज़ारा जिसके लिए ये पूरा बवाल हुआ है, जिसके लिए पूरी जनता आज सड़क पर आकर उतरी हुई है, वो दृश्य आपके सामने है। यहाँ पर एक बड़ी ट्रेलर है जो कि अनियंत्रित होकर के आप कह सकते हैं कि ये कुछ समझ में भी नहीं आ रहा कि किस तरीके से ये गाड़ी अपने ट्रैक को छोड़ करके सीधा कॉलोनी की ओर घुसी होगी। अब आप अंदाज़ा लगाइए कि सामने एक पोल है, उस पोल के भरोसे ये पूरी ट्रेलर जो है लटक करके टिकी हुई है। कुछ ही मीटर की दूरी पर आप कह सकते हैं कि जो रहने वालों का घर है, जो रेलवे कर्मचारियों का घर है, ये वहाँ कुछ ही मीटर की दूरी पर है। ये एक बड़ा हादसा हो जाता, कई लोगों की जानें भी जा सकती थीं। रात की 10 बजे की ये घटना है और आप देख सकते हैं कि पोल यदि नहीं होता तो ये एक बहुत बड़ा हादसा यहाँ पर होता हुआ हमें नज़र आता। देख सकते हैं कि यहाँ से लगभग 100-150 मीटर की दूरी पे तो रोड है। ऊंचाई की यदि बात की जाए, लगभग 20 मीटर की ऊंचाई के बाद भी सवाल ये उठता है कि सड़कों पर लोगों का चलना तो दुश्वार है। सड़कों पर तो लोग असुरक्षित महसूस करते ही हैं, लेकिन घर में सोने के बाद भी, घर में सोते हुए व्यक्ति भी अब सुरक्षित नहीं महसूस कर पा रहे हैं। इसलिए आज जनता भड़की हुई नज़र आ रही है। कॉलोनी की सुरक्षा के लिए एक छोटी सी बाउंड्री भी बनाई गई है, आप देख सकते हैं, लेकिन इन बाउंड्री की क्या विसाद आप कह सकते हैं? इसकी कोई विसाद नहीं है।
क्यों? क्योंकि जब ऐसी ऐसी गाड़ियाँ ऐसी स्पीड से और अनियंत्रित होकर के सड़कों को छोड़ करके बिल्कुल सीधा कॉलोनी की ओर अग्रसर हो रही हैं, कॉलोनी की ओर भगी आ रही हैं, तो जाहिर सी बात है सवाल करना जायज़ है, लोगों का असुरक्षित महसूस करना भी जायज़ है। तो जिस प्रकार की हालात अभी सिंगरौली की मोरवा लोको कॉलोनी के पास बनी हुई है, सड़कों पर बनी हुई है, उसे देखकर ऐसा लग रहा है कि यहाँ की जनता के अंदर बहुत सारा आक्रोश पैदा हुआ है। और जनता ने ये जो ठाना है, उन्होंने कहा भी है कि जब तक यहाँ पर कलेक्टर महोदय नहीं आते तब तक वो नहीं लेंगे। और रेलवे के जो आला अधिकारी हैं, DRM महोदय का भी आगमन कुछ देर में होने वाला है। फिलहाल अभी तक की जो रिपोर्ट है हम आपको दिखा पा रहे हैं, आने वाले समय में भी हम आपके साथ बने रहेंगे। और मैं आपको दिखला दूं कि इस प्रकार की जो हादसे हैं ये रोज़ यहाँ पर होते रह रहे हैं। जाम लंबी लग रही है, लगभग कई किलोमीटर तक रोज़ जाम लग रही है। आम जनमानस रोज़ परेशान हो रही है। जयंत बर्मन के साथ मैं दिनेश कुमार, सिंगरौली लाइव। जय हिंद।